हेलो फ्रेंड्स, राम राम जी सब। मैं आपका अपना रोहित खालसा। तो आज हम आपके लिए नई आइटम लेके आए हैं, वो है आईफोन का वायरलेस चार्जर। आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी इसमें, और ये मैक्सेफ के नाम से आता है और मतलब ज़बरदस्त चीज़ है। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और उसके बारे में जानते हैं। तो इसकी अनबॉक्सिंग, और हमारे साथ आज आया है सागर, ये अपना भतीजा है और बहुत प्यारी प्यारी वीडियो बनाता है। और इसका चैनल है साहिल गोदारा, साहिल गोडिया के नाम से। आप यूट्यूब पे जाके मिल जाएगा आपको इस वीडियो में। वीडियो के लिंक पे डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे उसका लिंक। तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और उस पर देखते हैं। और ये एक वीडियो भाई के चैनल पे ही आने वाली है। तो ये देखिए, मतलब बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखिए मैक्सेफ चार्जर के बारे में हम बता रहे हैं आपको, और ये वर्क कैसे करता है ये भी आपको दिखाएंगे। इसकी अनबॉक्सिंग हो रही है। ये इसमें एप्पल डाटा केबल से चार्ज होगा, और ये सिंपल है बिल्कुल, कहीं से इसमें वायर वगैरह कोई झंझट नहीं है। बैक सीधा आपके आईफोन के बैक में लगाना है। और ये देखिए, ये आपकी चार्जिंग आ जाएगी। ये देखो, ये चार्जिंग शुरू कर दी इसमें। और ये देखिए, बस और कुछ नहीं है, कहीं भी कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और ये आपका चार्जिंग हो जाएगी शुरू। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, हमारी शॉप पे अवेलेबल है और बड़े सस्ते रेट में अवेलेबल है। अगर आपको खरीदना है तो भाई के यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो, 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट देंगे। ओके, बिल्कुल। थैंक यू। जय भारत, जय हिंद, बाय बाय।